कट्टू कट्टू यही तो रखा था, बोलते थे यहाँ बाहर वाले तरफ नहीं बोला तो चाचू चाचू ने बुला रहे आपको। पापा बोले पापा पापा बुआ। अरे तुम बुआ बोलो, पापा नहीं बोले तो बोले बुआ। पापा पापा राइड कर ले हट रहा है भैया, तो काट ला जल्दी से ला। काटते क्यों? गुंडी बची ये गुंडी बची हेडफोन
ठीक आहे. बस जेवण कर. आता नाही आपला. तो दोस्तों पसंद आया ना? ऐसे ही प्यारे प्यारे लाजवाब वीडियोस देखने के लिए प्लीज आपके मम्मी पापा से सब्सक्राइब करने के लिए कहिए ना. हम और भी मजेदार वीडियोस आपके लिए ला रहे हैं. तब तक के लिए शुक्रिया. फिर मिलेंगे.